तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। स्वागत है आपका मेरे न्यू यूट्यूब चैनल पे जो है फिटनेस के ऊपर। आज मेरा फर्स्ट डे है ये ब्लॉग बनाते हुए। आज मेरा है बैक और बाइसेप्स डे। आपको मैं अपना जिम दिखा देता हूँ। वैसे यहाँ पे ज़्यादा इंगेजमेंट तो रहती नहीं है, तो इसलिए ज़्यादा तो बड़ा है नहीं, वैसे छोटा मोटा ही है। ये सारा है, छोटी स्पेस है तो पर इतना काफ़ी है शुरू के लिए, क्योंकि मेरे को अभी स्टार्टिंग में हो चुका है यहाँ पे। मेरे शायद मैं पाँच 5-6 महीने कर चुका हूँ यहाँ पे। तो चलो शुरू करते हैं। हम आज बैक का अपना जो वर्कआउट शुरू करने वाले हैं वो सबसे पहला है लेट पुल डाउन। लेट पुल डाउन के 3 सेट लगाते हैं हम। जो सेकंड एक्सरसाइज हम मारने जा रहे हैं वो है सीटेड बारबेल रॉ। तो चलो शुरू करते हैं। जब भी अगर आप रोइंग मार रहे हो तो ये ध्यान रखना कि जब स्ट्रेच हो रहा है ना तो उसमें ज़्यादा ग्रोथ होती है, तो स्ट्रेच में होल्ड करने की कोशिश करना उसे। जो बैक की आज थर्ड एक्सरसाइज है वो है टी बार रो। जो हम फोर्थ एक्सरसाइज मारने जा रहे हैं वो है लेग स्ट्रेच। तो अब बाइसेप्स की टर्न है। बाइसेप्स में हम तीन तीन एक्सरसाइज करेंगे। एक बाइसेप्स कर्ल हो गया, एक बाइसेप्स हैमर कर्ल हो गया और एक प्रीचर कर्ल हो गया। पहले नॉर्मल बाइसेप्स कर्ल लगाते हैं। तो बाइसेप्स की हमारी सेकंड एक्सरसाइज है हैमर का। So biceps की last exercise है interval। आज का बैक और बाइसेप्स वर्कआउट ख़त्म हो गया। तो अब हम अपना पंप चेक करेंगे। आज का ब्लॉग खत्म होता है।